साला सुबह से मशरूम ढूंढ रहे हैं पूरे जंगल में, एक मशरूम नहीं मिली। अबे हाँ, ये डूंबर है, यहाँ पे मिल सकती है। दिख रही है क्या? ऐसे छेदों में देखो ना, अबे दिखती है ना, एक सफेद सफेद दिखेंगी। अबे साले तोड़ा काय को डूंबर को? तोड़ते नहीं ना डूंबर को साले। भाई साहब पहले बताना था ना तेरे को। बताना पड़ता है कि वो किसी का घर है, घर तोड़ रहा है तू उसका। चलो दूसरे डूंगर में देखते हैं। साले तुम दोनों ना पनौती हो, मैं अकेला आता तो साले 2 किलो मशरूम लेके जाता अभी। भाऊ घर चले यार, कुत्ते के जैसे घुमा रहा है सुबह से। अबे तो कुत्ते ही तो हो तुम, तू काला और ये गोरा वाला। अबे मिल गई मशरूम मिल गई। हाँ अबे रुक मैं बताता हूँ कैसे निकालना है। देख ऐसे पकड़ना है और इसको धीरे धीरे हिलाना है, और हाँ देख फिर कैसी लंबी निकलती पूरी। अबे बैल साले, तोड़ा ना ये इतने से। साले बैल ये इतनी छोटी छोटी सी निकल रहे, अच्छे से निकलना उसको बे, लंबी बे। वो निकाल के देख। रहने दे तू साले बैल।